बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज दो तरह से चिकन ड्रम स्टिक की रेसिपी दे रही हूँ। ड्रम स्टिक 15-16 हैं। इनमें मैं 3 टेबलस्पून डाल रही हूँ वाइट विनेगर, 3 टेबलस्पून डालूँगी सोया सॉस और 3 टेबलस्पून ही डालूँगी चिली गार्लिक सॉस। इसके बाद इसमें ऐड करूँगी 1 टेबलस्पून अनियन पाउडर, 1 टेबलस्पून ही ऐड करूँगी जिंजर पाउडर और हाफ़ टी स्पून ऐड करूँगी इसमें गार्लिक पाउडर और 1 टेबलस्पून ही गार्लिक पेस्ट ऐड करूँगी। इसके अलावा वाइट पेपर, ब्लैक पेपर ऐड करूँगी। इसमें मैं मिक्स हर्ब ऐड करूँगी। इसमें मैं ऐड करूँगी वाइट, ब्लैक पेपर, सॉल्ट, हल्दी, रेड चिली पाउडर ऐड किया है मैंने इसमें। चौथाई कप दही लिया है। 2 से 3 चम्मच मैं ऐड करूँगी लेमन जूस इसके अंदर। चिली फ्लेक्स डालूँगी 2 टीस्पून के बराबर। तो मुझे ब्लैक पेपर और वाइट पेपर पिसी हुई कम थी, मैं इसमें और ऐड करूँगी। तकरीबन 1.5 चम्मच ब्लैक पेपर और 1.5 चम्मच ही मैंने इसमें वाइट पेपर ऐड की है। मैंने और इसमें ऐड कर रही हूँ क्योंकि पिसी हुई नहीं थी, मैंने दोबारा पीसी है। तो ये आप ऐड करके इसको आप रख देंगे 2 से 3 घंटे के लिए मिक्स करके फ्रिज में। उसके बाद आप इसको निकालेंगे और इसको पतीली में डाल के आप इसको 7-8 मिनट के लिए दरमियानी आंच पे इसको आप दम देंगे। दरमियानी आंच रखेंगे, लो से मीडियम के दरमियान, ज़्यादा तेज़ नहीं करेंगे। उसके बाद बेशक इसमें पानी हो उसमें रहने दीजिए। आप उसको जो आपके जो ड्रम स्टिक है उनको निकाल लीजिए। ये मैं आपको बारहा बैटर का जो है रेसिपी दे चुकी हूँ। हाफ़ जो है आप इसमें अगर आपने फ्राई करना है तो आप इसको इस बैटर में डालिए और इसको मैदा और कॉर्नफ्लोर और चावल का आटा या ब्रेड क्रम्स के साथ इसको कोट करके फ्राई कर लीजिए। और हाफ़ जो है उसके अंदर आप चिली सॉस, थोड़ी सी सोया सॉस, थोड़ा सा नमक, मिर्च, पेरी पेरी आप मसाला डालिए, पेरी पेरी सॉस डालिए और उसको आप एयर फ्रायर में डाल लीजिए या ग्रिल कर लीजिए।